क्या दोस्तों आपके भी फ़ोन के स्पीकर से जो है आवाज़ नहीं आ रहा है या काफ़ी स्लो आवाज़ आ रहा है, तो ये वीडियो जो है आपके लिए। आज के इस वीडियो में जो हम आपके फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे जो है आपका ये आवाज़ वाला प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा और ये परमानेंटली जो है सॉल्यूशन मैं बताने वाला हूँ। तो आपको करना क्या है, तो जो भी मैं यहाँ पे स्टेप बता रहा हूँ उन सारे स्टेप को आपको फॉलो करना है। जस्ट वीडियो को जो है लास्ट तक आप देखो। आपका जो ये प्रॉब्लम है कि आपके स्पीकर से जो है आवाज़ नहीं आ रहा है, ये काफ़ी स्लो आवाज़ आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम जो है परमानेंटली रिजॉल्व हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि ये स्पीकर वाला जो प्रॉब्लम है कि आवाज़ काफ़ी कम आ रहा है या आवाज़ आ ही नहीं रहा है, तो इसका क्या रीज़न हो सकता है। तो बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि स्पीकर में जो कुछ भी चला गया है इसलिए जो आवाज़ नहीं आ रहा है, बट ऐसा नहीं है। हर समय ऐसा नहीं होता। कई बार जो स्पीकर के अंदर कुछ नहीं जाता है, फिर भी आवाज़ जो कम हो जाता है या आवाज़ नहीं आता है सही से। तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे, चलिए हिडन ट्रिक जो है यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर जो सेटिंग पे आ जाना है। तो यहाँ पे मैं सेटिंग पे आ जाऊँगा। सेटिंग पे आने के बाद जो यहाँ पे हमें कुछ चीज़ें जो यहाँ पे चेक करने पड़ेंगे, कुछ हिडन सेटिंग को जो ऑन करने पड़ेंगे। तो अब उस सेटिंग को ऑन करें उनसे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना और इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और इंस्टाग्राम ग्रुप पे जो है ज़रूर शेयर करना, ताकि उनको भी जो है इन सब चीज़ों का जो है आइडिया हो। और वीडियो कैसा लगा एक कमेंट करके जो ज़रूर बताना। सो सेटिंग पे आने के बाद जो है यहाँ पे हमें सर्च करना है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो कोई भी फ़ोन आप यूज करो किसी भी कंपनी का, हर एक के अंदर जो साउंड एंड वाइब्रेशन का जो सेटिंग रहता है, इस सेटिंग पे जो आ जाना। अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला चीज़ जो आपको यहाँ पे चेक करना है, तो ऊपर देखो 3 ऑप्शन होगा, रिंग, वाइब्रेट और साइलेंट। तो इसमें से आपको चेक करना है कि वाइब्रेट या साइलेंट पे जो है नहीं होना चाहिए। कई बार क्या होता है गलती से जो वाइब्रेट या साइलेंट पे जो हम कर देते हैं, तो वाइब्रेट या साइलेंट अगर कर दोगे तो आपके स्पीकर से जो साउंड नहीं आएगा। यहाँ पे जो आपको रिंग सेलेक्ट करना है, मतलब कि ये चीज़ जो ध्यान रखना है। तो आपको सबसे पहला चेक ये करना है, रिंग पे जो है सेव करके रखना है। तो ये हमारे यहाँ से चेक हो जाएगा। दूसरा चेक जो है यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, जो कि हर एक के फ़ोन में नहीं रहेगा। यहाँ पे जो मैं फ़ोन यूज कर रहा हूँ, एक लो क्वालिटी फ़ोन यूज कर रहा हूँ, रियलमी का मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे आने के बाद साउंड इफेक्ट सेटिंग के अंदर अगर मैं आऊँगा, तो यहाँ पे देखो साउंड इफेक्ट के अंदर जो है डॉल्बी एटमॉस करके जो हमारे पास एक यहाँ पे साउंड रहेगा। तो ये फ़ोन में यूज कर रहा हूँ, जो कि लो क्वालिटी है, मतलब ज़्यादा महंगा फ़ोन नहीं है, तो इसमें ये सिस्टम जो ये साउंड क्वालिटी नहीं दिया। अगर आप अच्छा फ़ोन यूज कर रहे हो और अगर वहाँ पे डॉल्बी एटमॉस दिया हुआ है, तो आप इस सेटिंग को ऑन कर लेना। इस सेटिंग से भी जो है आपका स्पीकर का जो साउंड है वो इंक्रीज हो जाता है। तो आपको ये 2 चीज़ें जो है अपने साउंड एंड इसके अंदर जो है आके चेक कर लेना है। इसके बाद अगर आपका साउंड इंक्रीज हो रहा है तो बढ़िया है, अगर नहीं इंक्रीज हो पा रहा है तो आपको बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद जो अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर को ओपन करना है और प्ले स्टोर से जो है आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, जो कि हमारा वॉल्यूम बूस्टर करके। तो ये एप्लीकेशन है, इसको जो आप इंस्टॉल कर लेना। 5 से 6 MB का ये एप्लीकेशन है, बट बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है वॉल्यूम को बूस्ट करने के लिए। तो यहाँ पे इसको हम ऑन कर लेंगे और यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो ये कुछ नोटिफिकेशंस के लिए परमिशन वगैरह मांग सकता है, तो आप इसको अलाउ कर देना। उसके बाद देखो ऊपर जो वॉल्यूम है, इसको आप चाहो तो 100% रख सकते हो, ऊपर वाला वॉल्यूम। लेकिन ये जो बूस्ट है, इसको हमेशा जो है 100% पे डायरेक्टली मत करना। पहले इसको 10 से 12% पे जो, या 5 से 10, मतलब कि अचानक आपको 100% यहाँ पे बूस्ट नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा जो इंक्रीज करके देखो, पहले 10% इंक्रीज करो, देन 5% इंक्रीज करो, फिर 5% इंक्रीज करो, और देखो कि आपका साउंड जो बढ़ रहा है कितना से। और जितना पे आपका साउंड जो सही आने लगेगा, जस्ट उतने सेटिंग पे जो है करके इसको रख देना है। तो ये चीज़ जो है आपको करना है। तो वॉल्यूम बूस्टर करके जो एप्लीकेशन है, इसको इंस्टॉल करके यहाँ पे बूस्ट को जो 10 से 12% के ऊपर जो हमें इंक्रीज करना है। अगर ज़्यादा करोगे तो स्पीकर ख़राब हो सकता है, तो 100% मत करना, डायरेक्टली इससे कम सेटिंग करना, 10 से 12। और उसके बाद स्पीकर का साउंड जो चेक करना, और चेक करोगे तो आपका जो साउंड है वो पहले से जो ज़्यादा सही हो जाएगा, मतलब आपका वॉल्यूम जो बढ़ जाएगा। तो ये कुछ सिंपल सोल्यूशन जिसके मदद से जो आप अपने आवाज़ को सही कर सकते हो, अपने स्पीकर के साउंड को जो सही कर सकते हो। सो आई होप ये चीज़ें जो समझ में आया होगा।